3 किलोमीटर की ट्रैकिंग करके हम पहुंचे चिंगरा पगार वाटरफॉल। बिकॉज मानसून है और नदी, पहाड़ और झरने देखने की ख्वाहिश ना अभी बाकी है। रायपुर से लगभग 90 किलोमीटर दूर ये झरना गरियाबंद जिले के कचना, धुरवा और बारिका जंगल के बीचों बीच बसा है। और अगर आप यहाँ आने का प्लान कर रहे हो तो मानसून विल बी द बेस्ट टाइम, बिकॉज ये बरसाती झरने हैं। 110 फीट ऊंचाई से गिरता ये झरना आफ्टर 3 किलोमीटर ट्रैकिंग, ट्रस्ट मी वर्थ इट है।